हेलो दोस्तों, आज हम आप सभी लोगों को DNA का पूरा नाम बताएंगे और DNA का क्या महत होता है इसके बारे में भी बताएंगे तो आई हम इस वीडियो को सुरू कर लेते हैं सबसे पहले आप लोगों को DNA का पूरा नाम बता देते हैं पूरा नाम है डी आक्सी राइवोनुकलिक अमल अगर इंगलिस में बात करें तो डी आक्सी राइवोनुकलिक एसिड DNA का पूरा नाम हो जाएगा अब हम DNA का महत्तो समल लेते हैं या बहुत ही महत्तोड है इसका महत्तो आई हम पॉइंट के अनसार यानि पॉइंट के जरिए एक के करके समझ लेते हैं परते एक पॉइंट को तो पहला पॉइंट ही बहुत ही महत्पूर है पहला पॉइंट है डियन्ने का सबसे महत्पूर कार्या आनवानसिक सुचनाओं को एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में पहुचाना है जैसे आप लोगों ने अपने आज पडोस या गाव महलों में सुना होगा कि फलाने भहिया का लड़का फलाने जैसा ही है अधवा यह सुना होगा कि फलाने भहिया की लड़की अपनी मम्मी ही जैसी है यानि अपनी माता ही जैसी है तो यह क्या है यानि किसी का लड़का अपने पापा ही जैसा है किसी का लड़का अप तो कुछ भी संबव नहीं होता, तो DNA ही है जो पर्टेक चीजों की पहचान कराता है, यानि यही आनुवांसिक लच्छड हैं, और अगला पॉइंट, DNA को सिका की सभी जैविक क्रियाओं का नियंत्र तथा नियमन करता है, अगला पॉइंट, DNA, RNA का संसलेशर करता है, RNA प्रोटीन संसलेशर के लिए अती आवस्यक होता है, अगला पॉइंट है, DNA सोयम अपने संसलेशर को निर्देशित करता है, इसे प्रतिकृत या अनुलिपी करणी रिप्लाइकेशन कहते हैं, किसे अनुलिपी करण को रिप्लाइकेशन कहते हैं, और अगला पॉइंट है, DNA क प्रितलिपी करड यानि रिप्लाइकेशन ही प्रिजिनन का आधार है प्रिजिनन का आधार क्या है जो DNA में प्रितलिपी करड होता है यही प्रिजिनन का आधार होता है अता कहा जा सकता है कि DNA ही जीवों में प्रिजिनन संभव बनाता है ठीक है बहुत मातपूर बात है और अ और DNA की विरता ही जीव जगत की विरता है तो उत्तरदाई है यानि DNA की विरता के काड़ ही आप लोग सबी को पहचान सकते हो कि या फलाने भीया का लड़का है या फलाने भीया की लड़की है किस तरह से पहचान होगे उनके माता पिता के आनुवान सिग लच्छनों से तो य यही है DNA के कुछ महतपोड बिंदू तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि महतपोड बिंदू आप सभी लोग समद गए होंगे दोस्तों हमारे वीडियो को जादा से जादा लोगों में सेर कीजिए और हमारे चैनल को तथा पास में बेल वाले आइकन को किलिक कर दीजिए ताकि आप सभी लोगों को समय समय पर नोटिपिकेशन मिलती रहे धन्यवार